ये बात कही थी कि डिलिमिटेशन फर्स्ट, असेंबली इलेक्शन सेकेंड, एंड देन स्टेटहुड एप्रोप्रिएट टाइम। अभी 21 जून को माननीय प्रधानमंत्री जी श्रीनगर में थे इंटरनेशनल योगा डे पर। उस दिन भी उन्होंने एसके के सभागार से जम्मू कश्मीर के लोगों को संबोधित किया और ये बात कही 21 जून को विधानसभा के चुनाव भी जल्द होंगे और जम्मू कश्मीर को राज्य का दर्जा भी जरूर दिया जाएगा, जल्द दिया जाएगा। मुझे लगता है कि राजनीतिक लोगों का काम अलग होता है। जो बात संसद में कही जाती है वो एक तरह से बाइंडिंग है, उसे सरकार को मानना ही होता है। ये एश्योरेंस सरकार जब संसद के पटल पर देती है तो उसको उतना ही सत्य मानिए जितना सूरज पूरब से निकलता है। इसमें किसी को कोई प्रयास करने की जरूरत नहीं है। भारत सरकार का कमिटमेंट है, वो जरूर होगा। मैं आपको एक महाभारत की छोटी कहानी बताना चाहता हूँ। अर्जुन का नाम अपने सैनिक लोगों ने सुना है। अपने कर्म को लेकर के उनके मन में बड़ा संदेह पैदा हो गया कि उन्हें करना क्या चाहिए। भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा कि अर्जुन तुम उस फूल के बारे में सोचो जो किसी बाग में खिलता है। वह फूल न सिर्फ आसपास की सुंदरता बढ़ाता है बल्कि आसपास को सुगंध भी देता है, और कई तो ऐसे होते हैं जो स्वाद में हनी भी लोगों और वो देने में प्रसन्न होता है, उसे खुशी महसूस होती है और बदले में वो आवाम से कुछ वापस नहीं मांगता है। कि एक बात कही कि सरकार के साथ एकदम सरकार चुनी हुई जनता की प्रतिनिधि है, उस सरकार के साथ जम्मू कश्मीर के विकास, समृद्धि और शांति के लिए जरूर काम किया जाएगा। इसमें किसी को कोई संदेह नहीं होना चाहिए। स्टेटहुड का मुद्दा बड़ा चर्चा में है। मुझे लगता है कि अगर आप ध्यान देंगे तो संसद में जब ये बात उठी थी तो देश के गृह मंत्री जी ने जो बात संसद में कही थी, 7 असेंबली की सीटें यहाँ बढ़ गई थी 83 से 90 हो गई। उन 7 असेंबली सीट्स की बाउंड्री जम्मू कश्मीर प्रशासन नहीं तय कर सकता। भारत के संविधान में व्यवस्था है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जब डिलिमिटेशन कमीशन बनाएगा तभी उनकी बाउंड्री तय हो सकती है।